इधर आओ, देखो मुझ में अदा है, देखो देखो ना। अरे पल्लवी को इम्प्रेस करना है, हंसाना नहीं है। ऐसे चलिए ऐसे। ये तो भालू है, कैटवॉक कैसे करेंगे? मैं कर लूंगा, पल्लू के लिए मैं कुछ भी कर लूंगा। उन्हें अच्छे से रेस्टोरेंट में ले जाइए, जब बैठने लगे तो चेयर खींचिए। ऐसे तो वो गिर जाएगी। सर आपका जूस लीजिए सर। May I help you, ma'am? मेरा रिजर्वेशन है। Sure, ma'am. अरे देखो, डॉक्टर भालू ने फूल बेचने का काम शुरू कर दिया। अरे गधे, फूल बेचने के लिए नहीं, किसी को देने के लिए लाए होंगे। पर किसे? For you. इतने? ये तो कुछ भी नहीं। मेरा बस चले तो दुनिया के सारे फूल लाकर तुम्हारे कदमों में रख दूं। ये सब क्या है? ये मेरे दिल के हाल को धुन में डालकर तुम्हें सुना रहे हैं, मेरे अरमानों को गुनगुना रहे हैं और मक्खी की तरह तुम्हारे आसपास भिन-भिना रहे हैं पल्लू। अरे बुद्धू, ये पल्लू क्या होता है? इतना प्यारा नाम है पल्लवी। मैं तुम्हारे मन की जमीन पर अपने प्यार का पेड़ उगाना चाहता हूँ। जिंदगी की नैया में तुम्हारा खेवैया बनकर प्यार के समंदर को पार करना चाहता हूँ। तुम मेरे इस उपहार को स्वीकार करके मेरे अरमानों की नैया पार लगा दो। नैया पार लगा दो। पता नहीं तुम प्रपोज कर रहे हो या हिंदी का एग्जाम दे रहे हो। इधर आओ, मैं रिंग पहनाकर तुम्हारे साथ रिंगा रिंगा रोजेस खेलना चाहता हूँ। अरे नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। पता है डॉक्टर भालू, आप बहुत अच्छे हैं, पर मैंने कभी आपको इस नजर से नहीं देखा। तो अपनी नजर की नाक पर समझदारी का चश्मा लगाकर देखो, मैं वैसा ही दिखूंगा जैसा तुम्हें चाहिए। सॉरी, मैं ये प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं कर सकती। डॉक्टर भालू! इधर आओ, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? पीने तो आए थे जूस, पर देख लिया आपका मामला होते हुए खुश। ए चुप कर। सो सॉरी डॉक्टर भालू, ये सब तो गड़बड़ हो गई। वक्त वक्त की बात होती है, स्टेशन सलामत होना चाहिए। एक ट्रेन छूटती है तो दूसरी आ जाती है। कोई शक? Your order, sir. Mango cake. यहाँ पल्लू मेरे दिल के मैंगो को निचोड़कर उसका रस निकाल गई। सारी दुनिया फेक लग रही है, अंदर जले हुए दिल की सेक लग रही है और तुझे केक की पड़ी है। वापस ले जाओ। अरे पैसे तो दे दिए है ना, केक वेस्ट क्यों करना है? खा लेते हैं ना। क्या टाइम बम लगा कर लाया था? आप रोक क्यों रहे हैं? जोरदार ठीक है। मैं जोरदार के लिए नहीं, पल्लू के लिए रो रहा हूँ। वो मुझे पसंद नहीं करती। मैं अच्छा नहीं दिखता, मेरे बाल खराब हैं, मैं मोटा हूँ। हाँ वो तो है। चुप कर। डॉक्टर भालू कंट्रोल। आप एकदम सही हैं, बस आपको बात करना नहीं आता। ये क्या बात कर दी? मेरी बातों में एक बात है। लोग कहते हैं मैं बात करता हूँ तो बातों बातों में। हाँ, यही तो प्रॉब्लम है। बातों को जलेबी की तरह घुमा डालते हैं। सामने वाले को बात समझ नहीं आती तो फीलिंग क्या खाक समझ आएगी। ओह, समझ गया। अब तुम मेरी मदद करो, मुझे सही तरीके से प्रपोज करने का तरीका सिखाओ, मैं फिर ट्राई करूँगा। मिशन डॉक्टर भालू इमेज ट्रांसफॉर्मेशन शुरू।
सबसे पहले आप ये महसूस कीजिए कि आप आलू नहीं है, चालू नहीं है, बल्कि आप तो भालू ही नहीं है। पर भालू तो है। अरे समझना यार, इन्हें मानना पड़ेगा कि ये सीरियस डॉक्टर भालू नहीं है, एक सभ्य, शरीफ, रोमांटिक डॉक्टर भालू है। ओह, ओके। ये दुनिया दिखावे की है, जो दिखता है वो बिकता है। अब ये मिठाई बेचेंगे, डॉक्टरी नहीं करेंगे। अरे मेरा मतलब है इन्हें अपने आप में एक स्टाइल लानी होगी, चलने में, उठने में, बैठने में, बोलने में अदा चाहिए, अदा। इधर आओ, देखो मुझ में अदा है, देखो देखो ना। अरे पल्लवी को इम्प्रेस करना है, हंसाना नहीं है, ऐसे चलिए ऐसे। ये तो भालू है, कैटवॉक कैसे करेंगे? मैं कर लूंगा, पल्लू के लिए मैं कुछ भी कर लूंगा। उन्हें अच्छे से रेस्टोरेंट में ले जाइए, जब बैठने लगे तो चेयर खींचिए। ऐसे तो वो गिर जाएगी। अरे मतलब चेयर लगाइए। ओके। जूस में प्रपोज करने की अंगूठी डालिए, जब वो अंगूठी देखकर हैरान हो तो प्रपोज कर डालिए। कोई शक? मुझे एक शक है, अगर वो अंगूठी देखकर हैरान नहीं हुई तो? हैरान नहीं होगी तो खुश होगी, खुश नहीं होगी तो शर्माएगी, और डॉक्टर भालू वो मान जाएगी। फिर उन्हें केक का एक टुकड़ा खिलाकर प्रपोज कर देना। और बचा हुआ केक पार्सल करवा लेना। सोचिए, आपने ये सब कर लिया तो पल्लवी से आपकी शादी होगी, शहनाइयाँ बजेंगी, फिर घर में किलकारियाँ गूंजेंगी। सोचकर ही मजा आ गया। पर तुम सभी मोरल सपोर्ट के लिए मेरे साथ रहना, ठीक है? बारात लेकर प्रपोज करने जाएंगे, टेंशन मत लीजिए, हम आपके आसपास ही रहेंगे। डॉक्टर भालू स्माइल, आप घर बसाने आए हैं, घर में डाका नहीं पड़ा है। कोई शक? बनी, मुझे वेटर बनने दे। हाँ? नहीं नहीं, फिर तो सब तू ही खा जाएगा। मुझसे वायलिन नहीं बजेगा, मैं वेटर बन जाता हूँ। ठीक है, जोरदार वायलिन बजा लेगा, मैं मैनेजर बन जाता हूँ, और हनी तू वेटर बन जा। इधर आओ, प्लान के पलंग की चादर मत चेंज करो, वरना मैं कंफ्यूजन के कॉम्प्लेक्स में भटक जाऊंगा। अरे नहीं नहीं, ऐसी बात तो बिल्कुल मत करना। याद रखना जो सिखाया है। चलो यार, अपनी अपनी जगह ले लो। क्या बात है डॉक्टर भालू, कुछ अर्जेंट था जो आपने मुझे फिर से बुला लिया? पहले आप बैठिए तो सही, फिर बताता हूँ। मैंने कहा था, मैंने कहा था। मैं खुद ही चेयर लेके बैठ जाऊंगी। सॉरी, चेयर कुछ ज्यादा ही पुल हो गई। आप बैठिए, मैं भी बैठता हूँ और मैनेजर को भी बुलाता हूँ। मैनेजर इधर आओ। हेलो सर। हेलो मैम। हाय। आप अंडा करी है, मखमली दरी है, सोने जैसी खरी है, बल्कि मैं तो कहूँगा कि आप परी है, परी। थैंक्स। इधर आओ। मनमोजी मैनेजर, सब तुम ही बोलोगे तो मैं क्या बोलूंगा? दिल के राज कैसे खोलूंगा? इनकी नजरों में अपना वजन कैसे तोलूंगा? उधर जाओ। समझ गया, सीधी बात, नो पचर पचर। सीधी बात? कौन सी बात? मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? सुहाना मौसम है, सांसें मध्यम है, ऐसे में कोई खूबसूरत चीज को देखने का मन हुआ तो तुम्हें बुला लिया। हाँ, जैसे आसमान में चांद, जैसे समंदर की लहर, जैसे दोनों तरफ खूबसूरत फूलों से महकती डगर। तुम जैसी खास फ्रेंड के लिए कुछ खास है, इधर आओ। अभी लाया।
टोमेटो जूस। गधे, टोमेटो जूस क्यों लाया? हेल्दी होता है, मैडम को पसंद भी है। पर अंगूठी कैसे दिखेगी? इधर आओ, अंगूठी फंस गई है। अरे नहीं, अंगूठी निकाल रहे हो या मेरे प्राण निकाल रहे हो? अरे गले में फंसी चीज ऐसे ही निकलती है। जाहिल गवार कहीं का, ऐसे प्रपोज करते हैं? मैं जा रही हूँ। बल्लो, रुक जाओ। अरे अभी क्या कैट वॉक कर रहे हो? भागकर रोको उसे, जाओ। खबरदार जो मेरे पीछे आए। इधर आओ, अपनी धुन के धमाके बंद करो। मेरी पल्लवी चली गई। अच्छा हुआ चली गई। अरे यार, 15 मिनट तो इनसे स्टाइलिश बनने की एक्टिंग हुई नहीं। जिंदगी भर कैसे करते? कुर्सी से गिरा दिया, मुक्के मारे। वैसे भी बाद में इनकी पोल खुलती और वो चली जाती। अच्छा हुआ अभी चली गई। वैसे डॉक्टर भालू, हनी सही कह रहा है। आप जैसे हैं बहुत अच्छे हैं। आपको ऐसे ही कोई पसंद करने वाली मिल जाएगी। हाँ, जब नसीब से कोई मिलता है जो आपके लिए ही बना होता है, तो पूरी कायनात आपको उससे मिलाने में लग जाती है। कायनात कौन? महमूद चाचा की बेटी। अच्छा, अरे कायनात मतलब प्रकृति, ये दुनिया इनके लिए जो बनी होगी वो एक ना एक दिन इन्हें मिल ही जाएगी। एक्सक्यूज मी, क्या आप सजेस्ट कर सकते हैं कि इस रेस्टोरेंट के खाने की खादान में कौन सी डिश की डिमांड सबसे ज्यादा है? मेरा पेट खाली कुएं की तरह खाली है। चूहे गा रहे कव्वाली है, तालियां बजा रहे थाली है। कोई मेरी हेल्प करेगा प्लीज?